फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। लेमन, फिर जिंजर, तुलसी, टर्मरिक और पेपर और लास्ट में हनी। अभी मैंने इसको जिंजर को थोड़ा ग्राइंड कर लिया है एक साथ तुलसी के साथ और बॉइलिंग वाटर में उसको ऐड कर दिया है। फिर जो पेपर और हल्दी था उसको भी मिक्स किया। अभी ये बॉईल हो रहा है। फिर मैंने हनी और लेमन को एक कप में लिया। फिर लेने के बाद जो गरम हॉट जिंजर तुलसी का पानी था वो मैंने कप में डाल लिया। डालने के बाद ये तैयार हो गया है सर्दियों का काढ़ा बोलते हैं इसको, फॉर कोल्ड कॉफ, एंड इट्स वेरी यम्मी एंड हेल्दी। प्लीज़ ट्राई।